colors. Wow, beautiful, beautiful color. हेलो मेरे प्यारे क्यूटी किड्स, इतने प्यारे प्यारे कलर्स. वाओ, कितने ब्यूटीफुल कलर हैं. तो मेरे प्यारे क्यूटी किड्स, हम आपके लिए फिर एक न्यू वीडियो लाए हैं. कलर्स फन और E to Z लर्न भी करेंगे और बहुत मज़ा आने वाला है. तो वीडियो के लास्ट तक ज़रूर बने रहना. तो ये ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल कलर्स हैं, है ना मेरे प्यारे क्यूटी किड्स. तो अब हम इन ब्यूटीफुल कलर के नेम जान लेते हैं. ग्रीन कलर, ऑरेंज कलर, ब्लू कलर, ब्राउन कलर, येलो कलर, रेड कलर, वॉयलेट कलर. ये A for apple. B for balloon. C for carrot. D for dog. E for eagle. F for fish. बच्चों, अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट चैनल सब्सक्राइब कर लो. G for grapes. H for house. I for ink. J for jelly. K for king. L for lion. M for mushroom. N for nest. O for octopus. P for penguin. Q for quill. R for rose. S for snake. T for tub. U for unhappy. V for vacuum cleaner. W for watermelon. X for Xmas tree. Y for yo-yo. Z for zebra.